दोस्तों, अहमद मोबाइल टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। और ये है जियो का F320। इसमें प्रॉब्लम आ रही है चार्जिंग की और हम इसको शॉर्ट आउट करेंगे। सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल लिया है। अब हम इसके पत्ते को यहाँ से हटा देंगे और इसको जैक को निकाल के दूसरा जैक चेंज करेंगे। इसको हमने निकाल लिया यहाँ से और इसको यहाँ से अच्छे से क्लीन करेंगे। देखिए दोस्तों, इसमें प्रिंट भी बहुत आउट है, प्रिंट भी नहीं है। अभी आपको साफ़ करके दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर प्रिंट भी गायब है। अब हम इसका पहले जैक लगाएंगे, फिर प्रिंट बनाएंगे। सबसे पहले जैक के बैक साइड से इसको थोड़ा सा सोल्ड कर देंगे ताकि मशीन से जब भी जैक लगाएं तो उखड़े नहीं। कस्टमर बोलते हैं कि जल्दी जल्दी जैक उखड़ जाते हैं, तो इसके लिए यहाँ से हम थोड़ा सा इसको सोल्ड कर देते हैं। फिर मशीन से जब सोल्ड करेंगे तो ईज़िली इससे वहाँ पर सोल्ड हो जाएगा। यहाँ पर हम इसको सेट करेंगे और सेट करके हल्का सा यहाँ से सोल्ड करेंगे। उसके बाद मशीन से इसको फिटिंग कर देंगे। देखिए दोस्तों, इस तरीके से माइक को ढक के और यहाँ पर हम इसको फिट करेंगे और मशीन से हीट करके हम इसको लगाएंगे। देखिए दोस्तों, हमारा ये जैक यहाँ पर फिट हो गया है। अब हम बस बैक साइड से इसको फोल्ड करेंगे। हम यहाँ से हम फ्लेक्स लगा के इसको करेंगे सोल्ड। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर इसको सोल्ड कर दिया है और जंपर भी मैंने यहाँ से इसको दे दिया। देखिए दोस्तों, यहाँ से मैंने उठा के जंपर यहाँ दे दिया और अभी आपको पास थोड़ा दिखाता हूँ। ये देख रहे होंगे, यहाँ से जंपर उठा के यहाँ दे दिया है, पॉजिटिव दे दिया है। अब इसके बाद हम चेक करते हैं चार्जिंग आई है या नहीं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आ चुका है और सप्लाई भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सप्लाई भी हमारी आ चुकी है। अब हम इसको पैक करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं।